ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਸ਼ੇਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹਾਫਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਯੂਸਫ ਪਸਰੂੜੀ ਸਾਹਿਬ। ਜਰਾ ਬਦਾਰੀ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿਓ, ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ। ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਵਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾਤੁਹ। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن
فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ يُرْزَقُونَ فِيهَا بِغَيْرِ حِسَابٍ مَنْ عَمِلَ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ وَأُنْثَى نیک عمل کرنے والا مرد یا عورت وَهُوَ مُؤْمِنٌ تے او مومن وی اے ایماندار وی اے او دا عقیدہ وی ٹھیک اے فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ اسی قیامت دے دن انہاں مرد تے عورتاں نوں جنت چ داخل کر دیاں گے یُرْزَقُونَ فِیہَا بِغَیْرِ حِسَابٍ اور جنت دے اندر بغیر حساب تو رزق دیتے جان گے۔ سامعین محترم، ہما قسم دی حمد و ثنا، تمام قسم دیاں تعریفات، تمجیدات، تسبیحات، تحلیلات، اکائی، تنہائی، یکتائی، کبریائی اللہ ملک العلام واسطے، جڑا پوری کائنات دا خالق، مالک، رازق، داتا، گنج بخش، رنج بخش، لاجپال، غریب نواز، غوث اعظم، کائنات دے ذرے ذرے دا دستگیر، علا کل شیئن قدیر، فعال لما یرید، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ان ربی قریب مجیب، وہو الغفور الودود، ذو العرش المجید، جدی ذات صفات کمالات دے اندر کوئی شریک نہیں، ازل تو کلہ ہے، ابد تک کلہ رہے گا، قیامت دے دن اس کلے حکمران دی حکمرانی ہوئے گی۔ درود و سلام امام الحرمین سید الثقلین، امام المرسلین رحمت للعالمین، پوری کائنات دے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم واسطے۔ تسا احباب نے میرے تو قبل جماعت دے جید خطابہ اور علماء دے خطابات نو سماعت فرمایا ہے، ماشاءاللہ ایک لمبی فرشت ہے، مولانا سرفراز نجمی صاحب، مولانا عمران ربانی صاحب اور مولانا عتیق الرحمن پسروری صاحب، حضرت مولانا قاری یاسین بلوچ صاحب، حضرت مولانا پروفیسر عبدالرزاق ساجد صاحب حافظہ اللہ، اللہ سب علماء دا بیان کرنا، تسا احباب دا سننا اللہ اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے۔ آمین۔ اور اج دا اے پروگرام کروانا علماء دی ملاقات تھوڑے نال جو سبب اور ذریعہ بنے ہیں، میرے انتہائی محترم حاجی عبدالرزاق صاحب، میرے انتہائی محترم بھائی عبدالجبار صاحب اور میرے بھائی اشفاق صاحب، بھائی عبدالستار صاحب، جنہاں نے اج دے اس پروگرام نو تشکیل دتی ہے، اللہ تعالیٰ انہاں دے والدین واسطے اج دے اس پروگرام نو ذریعہ نجات بنائے اور انہاں دے واسطے بھی اللہ ذریعہ نجات بنائے۔ تمام بھائیاں دے اللہ رزق، مال، جان دے اندر، رزق دے اندر اللہ برکات نازل فرمائے، اچھی کہہ دیو آمین۔ تو میں قرآن پاک دی جس آیت مقدسہ نو پڑھے آئے، سورہ مومن دی آیت ہے، اللہ نے کہا کہ نیک عمل کرن والا مرد ہے یا عورت ہے۔ بڑی توجہ نہ، کامل استغراق نہ میری بات نو سننا ہے، توجہ ہے نا سارے دی، ماشاءاللہ ویکھ لیا جے، ہاتھ چکو ہاں جڑے ستے نے، جاگ دے ہی ہو نا ماشاءاللہ سارے،
तो बड़ी ही तवज्जो ना कामिल इस्तगराक ना तुसा अहबाब ने बैठना। नेक अमल करने वाला मर्द है या औरत है, फिर वो मोमिन भी है। कुरान की आयत दसदी है कि निरे ही नेक अमल अल्लाह की अदालत च कम नहीं आने जब तक इंसान का अकीदा ठीक नहीं होएगा। अगर अकायद के अंदर शिरक की मिलावट मौजूद है, फिर सारी सारी रात नफल पढ़िए, नमाजा पढ़िए, रोजे रखिए, याद रखिए, उन्हां अमलां दा नेकियां दा अजर अल्लाह दी अदालत चो मच्छर दे पर दे बराबर भी नहीं जे लभना। क्योंकि अल्लाह ने 18 नबियां दा नाम लैके कहा वलौ अशरकू लहबिता अनहुम, अगर 18 नबी मेरी जात ना शिरक कर दे मैं इन्हां दी जिंदगी दे अमाल भी तबाहो बर्बाद कर देंदा। फिर अल्लाह ने अपने नबी नूं मुखातब करके कहा महबूब जी मैनू थोड़े ना प्यार बड़ा ते है भी तू मासूम अनिल खता है, कायनात के अंदर कोई गलती कोई गुनाह साढ़े नबी को सरजद नहीं होया, आप मुबर्रा मुनज़्ज़ा मुताहिर अतहर पैदा किए गए। क्योंकि हजरत हसान क्या करते सन वह अहसन मिन कलम तरकत तो ऐनी वाजमल मिन कलम तली दिन निसाऊ खुलिक त मुबर्रा अमिन कुल ऐबिन का अन्न का कद खुलिक त कमा तशाऊ, मेरी अख ने महबूबा तेरे जिहा सोना नहीं वेख्या। तो मैं कहना उन्हें कायनात की किसी अख ने भी नहीं वेख्या, बोलते नहीं, किसी मां की कुख ने जनिया नहीं। फरमाया तुसी हर ऐब हर गुनाह तो मुबर्रा मुनज़्ज़ा मुताहिर अतहर पैदा किए गए। और एवें मलूम हुंदा ही तुसी अल्लाह के सामने खड़े सो रब नूं कहिंदे जांदे सो रब तुहानूं बनांदा जांदा सी, फिर इतना सोहना पीर होए तुहानूं छड्ड के लांभे जाण दे दिल करदा? वो बोलो तो सही, दूजे पीर की बैत ते तां करी दी है, पहला पीर छोटा है, पहला पीर कुछ है जिन्हों फड़ लगा है सोना बहुत है। क्यों शाह जी उत्तों आवाज आती है जेड़ा मैं थानू मुर्शद ते पीर दिता है ना, सोना भी कोई नहीं बनाया ना उच्चा भी कोई नहीं बनाया। तो अल्लाह ने ऐलान किया है कि नेक अमल करने वाला मर्द है या औरत है, और मोमिन है। मोमिन किनू किया जाता है? एक होंगे इकरार बिल लिसान तस्दीक बिल कलब ते अमल बिल जवारे, जबान ना इकरार करना दिल ना तस्दीक करना। तवज्जो है, जबान ना इकरार करना ते दिल ना तस्दीक करना। जिहड़ा जबान ना इकरार करदा दिल ना तस्दीक करदा, दिल नूं तस्दीक नहीं करदा यह बंदा मुनाफिक है। जबान ना इकरार भी करदा दिल ना तस्दीक करदा, नमाज नहीं पढ़ता, रोजा नहीं रखता, नेक अमाल नहीं करता, यह बंदा फासिक फाजर है। एक बंदा जबान ना इकरार भी नहीं करता, दिलो तस्दीक नहीं करता, अमल भी चंगा कोई नहीं, बंदा काफिर है। एक बंदा जबान ना इकरार करता है, दिलो तस्दीक करता है, अमाल भी नेक करता है, यह बंदा मोमिन है। अल्लाह ने कहा वाहुवा मोमिनुन, फिर अगे क्या फाउला इक यदखुलून अल जन्ना, हुण जन्नत देंगा। जन्नत मिलनी उदो है जदों असी साडा अकीदा ठीक होएगा। युर्ज़कून फीहा बिगैरी हिसाब, और जन्नत ऐसी है जिदे अंदर बगैर हिसाब तो रिजक दिते जाओगे। हुण इस वक्त दुनिया के अंदर हर दूसरा तीसरा बंदा परेशान है, मौलवी जी दुआ करो कारोबार कोई नहीं, मौलवी जी दुआ करो कारोबार ठप हो गया है, मौलवी जी घाटा बड़ा पै गया है। मैं थानू अज दसना है कि अल्लाह ने वो किहड़े असबाब पैदा किए ने जिन्हों की वजह तो अल्लाह रिजक के अंदर फरावानियां अता करता है, और वो आमाल करके अगर साड़ी जिंदगी की काया पलट जाए, चे जाए कि असी किसी काहिन को जाइए, जादूगर को जाइए, किसी दवीजा वाले को जाइए, किसी दमा वाले को नसे जाइए, किसी कबर शजर ते जाके अपने ईमान का जनाजा कढ़िए,
किते जाके दरबार ते धागे बनिए, किते लून चारिए, किते मांजे फेरिए, ये रिजक वास्ते सारा कुछ किया जाता। लेकिन मैं थानू कुरान दे विचों इंशाल्लाह दसना है कि रिजक देने वाला कौन है। बोलिया जी ना, फिर बोलो अल्लाह। फरमान देने अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सारिया तरीफा कि वास्ते ने रब, वो अल्लाह वास्ते ने जेड़ा जहाना दार रब। रब किनू आंदे ने, जेड़ा पालन वाला है, जिथे जिथे मखलूक वस रही है ओदी जगह दे उत्ते ओदी तबा दे मुताबक देन वाले नू अरबी च रब कहिंदे ने। ते अल्लाह फरमांदे ने रिजक मैं देना वा, वमा मिल दाबतिन फिल अर्जी इल्ला अल्लाह रिज़्क़ुहा, जमीन ते जिन्ने चुपाए ने, जिन्ने जानवर ने, इन्हां सारे आंदियां रिजक दियां चाबियां मेरे अल्लाह दे कोल ने। किदे कोल ने, उची बोलो, अल्लाह दे कोल ने। रिजक देन वाला कौन है? अल्लाह दी जात है, रब दी जात है। जिन्ने छुपाए ने, हजरत मूसा अली सलाम नू भुख लग जांदी है ते नबी मूसा अली सलाम फरमांदे ने अल्लाह भुख लग गई है। फरमाया मूसा च की है आसा? फरमाया इस पत्थर ते मारना। नबी मूसा अली सलाम ने पत्थर ते मारिया, विचो एक होर पत्थर निकल आउंदा है, फिर पत्थर निकलदा है, सत्तवें पत्थर दे पेट च कीड़ा है जिदे मुंह च ताजा सबज पत्ता है। तो हुण ये दसो, जेड़ा सत्तवें पत्थर दे पेड़ च कीड़े नू रिजक दे सकदा, वो थानू मैनू नहीं दे सकदा। बोलिया जे ना, दे सकदा है ना। नबी मूसा अली सलाम वेख के बड़े हैरान हो गए, अल्लाह है तेरी कुदरत है कि तू सत्तवें पत्थर दे पेड़ च कीड़े नू भी पालन दे है। फरमाया मूसा इत्थे ईरान ना हो, कीड़े दे मुंह ना कन लाए आंदा की ये पिया, ते कीड़ा कह रहा है सुबहान मई अरानी वयस्माउ कलामी वयर्ज़ुकुनी वला यंसानी। फरमाया मूसा पा के औजाद जेड़ी सत्तवें अरज तो सत्तवें पत्थर दे पेड़ च भी वेंदी है पई, पा के औजाद जेड़ी सत्तवें अरज ते सत्तवें पत्थर दे पेड़ चो मेरिया पुकारा पई सुनदी है, पा के औजाद जेड़ी रोजाना मैनू ताजा रिजक देंदी है, मैनू भुलदी भी नहीं। कौन है देने वाला? अगले दिन मैं एक तफसीर पढ़ना सा पिया, नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम ओ नबी गुजरे ने जिन्हां दी पूरी कायनात ते हुकूमत है, चार बंदे पूरी दुनिया च गुजरे ने, नबी सुलेमान ज़ुलकरनैन बुख्ते नसर ते नमरूद, दो काफर ने दो मुसलमान ने, पूरी दुनिया ते हुकूमत है। अल्लाह ने हवावां नू जिन्हां नू सारिआं नू ताबे बना दिता है, ते नबी सुलेमान एक दिन आंदे ने अल्लाह मैं तेरी मखलूक की दावत करनी है, अल्लाह मैं तेरी मखलूक की दावत करना चाहना। फरमाया सुलेमान पैगंबर रहन दियो, नहीं अल्लाह मैं करनी चाहना वा। नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसरार किया, चंगा कर लवो, छे महीने तक खाना पकदा रहा। अल्लाह आंदे ने, फिर नबी सुलेमान आंदे ने अल्लाह मखलूक भेज, खाना बड़ा पक गया। फरमाया समुंदर दी ए मछीए बाहर निकल, नबी सुलेमान ने तेरे नाश्ते दा बंदोबस्त कीता। ओ मछली दरिया चो निकलदी है, छे महीने का खाना ही कोलुक में खा जाती है, ते नबी सुलेमान बेहोश हो जाते ने। फरमाया सुलेमान इको ही लुकमा वेख के बेहोश हो गया, मैं पता नहीं इनू रोज दे एडे लुकमे किन्ने कु देना वा। कौन ही पालता कीड़िया नू पत्थरां दे अंदर? इंसान ते हैवान
ਉਹਦਾ ਖਾਕੇ ਪਲਦੇ ਹਵਾਵਾਂ ਚ ਨੇ ਉੱਡਦੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨੇ ਚੱਲਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਖਲੂਕ ਵਸਦੀ ਬਿਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਪੈਰਾਂ ਮੱਛੀ ਤੇਜ਼ ਨੱਸਦੀ ਕੱਛੂ ਡੱਡੂ ਕੇਕੜੇ ਵੀ ਨਹਿਰੀ ਵਸਦੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਖੇਲਦੇ ਤੇ ਪੈਰੀ ਨੱਸਦੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਸਿੰਦੇ ਵੱਖੋ ਵੱਖ ਸ਼ਕਲਾਂ ਗਿਣਤੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਦੰਗ ਰਹਿਣ ਅਕਲਾਂ ਗੋਹਾਂ ਸੱਪ ਸਾਨਿਆਂ ਜ਼ਮੀਨ ਲੱਭ ਲਈ ਖੁੱਡਾ ਚ ਰਿਹਾਸ਼ੀ ਤਸਕੀਨ ਲੱਭ ਲਈ ਖੁੱਡਾ ਚ ਕਮਾਉਂਦੇ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਿੱਦਾਂ ਸੁਖਾਂ ਨਾਲ ਜੀਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸੁਣੋ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਮਿਸਾਲ ਸੋਹਣਿਓ ਦੱਸਾਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਕਮਾਲ ਸੋਹਣਿਓ ਲੱਕੜਾਂ ਚ ਕੁੰਨ ਤੇ ਸਯੂਕ ਪਲਦੀ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਾਤ ਉੱਥੇ ਦਾਣਾ ਪਾਣੀ ਕੱਲਦੀ ਮਾਸ ਖਾਣੇ ਸ਼ੇਰ ਬਗਿਆੜ ਫਿਰਦੇ ਮਾਸ ਖਾਣੇ ਸ਼ੇਰ ਬਗਿਆਰ ਫਿਰਦੇ ਬਾਦਲੇ ਵੇਖੋ ਕਿਵੇਂ ਨੇ ਓਏ ਵਗ ਛੇੜਦੇ ਹਾਥੀ ਰਿੱਛ ਬੰਦਰ ਅਵਾਰਾ ਵੇਖ ਲਓ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਵੇਖ ਲਓ ਲੂੰਬੜਾਂ ਤੇ ਸਿਆ ਨਹੀਂ ਜੇ ਪਾਈਆਂ ਕੋਠੀਆਂ ਉਹ ਵੀ ਨਿਤ ਖਾਂਦੇ ਯਾਰੋ ਰੱਜ ਰੋਟੀਆਂ ਕੌਣ ਖਵਾਉਂਦਾ ਓਏ ਖਵਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਰੱਜ਼ਾ ਕੇ ਅਬਦੁਲ ਰਜ਼ਾਕ ਕੋਲੋਂ ਨਾ ਮੰਗਿਆ ਕਰ ਰਜ਼ਾਕ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਿਆ ਕਰ ਅਬਦੁਲ ਰਜ਼ਾਕ ਨੇ ਹਾਫ ਜੀ ਮਰ ਜਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਰਜ਼ਾਕ ਉਹਨੇ ਮਰਨਾ ਨਹੀਂ ਅਬਦੁਲ ਜੱਬਾਰ ਕੋਲੋਂ ਨਾ ਮੰਗ ਜੱਬਾਰ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਿਆ ਕਰ ਓਏ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਕੋਲੋਂ ਨਾ ਮੰਗ ਕੱਲੇ ਕਾਦਰ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗ ਜਿਹੜਾ ਕਾਦਰ ਹੈ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਮਰਨਾ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਨੇ ਉਹ ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਨੇ ਮਰ ਜਾਣਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਸਬਬ ਕੀ ਹੈ ਨੇਕ ਅਮਲ ਕਰ ਲਓ ਨੇਕੀਆਂ ਕਰ ਲਓ ਗੁਨਾਹਾਂ ਕੋ ਬਚ ਜਾਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਰਿਜ਼ਕ ਦੇ ਫਾਟਕ ਖੋਲ ਦੇਗਾ ਅੱਲਾ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਮਨ ਅਮੀਲਾ ਸਵਾਲਿਹਮ ਮਿਨ ਜ਼ਾਕਰਿਨ ਔਨ ਸਾ ਵਹੁਵਾ ਮੂਮਿਨੁਨ ਫਲਾਨੁਹਯੀਅਨਹੁ ਹਯਾਤਨ ਤੈਬਾ ਫਿਰ ਕਹਿ ਦਿਓ ਅਜੇ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ ਅੱਲਾ ਆਂਦੇ ਨੇ ਨੇਕ ਅਮਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮਰਦ ਹੈ ਜਾਂ ਔਰਤ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਮੋਮਿਨ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਸਾਨ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਰਕਤਾਂ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਕਮਾਉਂਦਾ ਥੋੜਾ ਤੇ ਬਰਕਤ ਬੋਲੋ ਬਰਕਤ ਬਹੁਤੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨੇਕ ਅਮਲ ਨਮਾਜ਼ੀ ਹੈ ਕਮਾਈ ਘੱਟ ਏ ਬਰਕਤ ਬਹੁਤੀ ਏ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਏ ਕਮਾਈ ਬਹੁਤੀ ਏ ਬਰਕਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਹੁਣ ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਂਦਾ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਪੈਸੇ ਆਉਂਦੇ ਵੀ ਬੜੇ ਨੇ ਕਮਾਈ ਦਾ ਵੀ ਬੜਾ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਮਕਰੂਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਜਦੋਂ ਨਮਾਜ਼ ਤੂੰ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨੀ ਮਸੀਤੇ ਤੂੰ ਵੜਨਾ ਨਹੀਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਲਾਵਤ ਕਰਨੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਕਮਾਈ 'ਚ ਬਰਕਤਾਂ ਕਾਹਦੀਆਂ ਰਹਿਣੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਕਤ ਉਹ ਸੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਮਾਉਂਦਾ ਸੀ ਪੂਰਾ ਟੱਬਰ ਖਾਂਦਾ ਸੀ ਮੁੱਕਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁਣ ਪੂਰਾ ਟੱਬਰ ਕਮਾਉਂਦਾ ਪੂਰਾ ਟੱਬਰ ਖਾਂਦਾ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮਕਰੂਜ਼ ਕਿਸੇ ਘਰ 'ਚ ਬੀਵੀ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਹੈ ਕਿਤੇ ਔਲਾਦ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਹੈ ਕਿਤੇ ਬਹੂ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਨੇ ਹੈ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬੋਲੋ ਬਾਬਾ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਪੁੱਤਰ ਉੱਠ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲੈ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰਾ ਲੰਘ ਨਹੀਂ ਬਚਣਾ ਇਹਨੇ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਬਕਵਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ ਨੇਕ ਅਮਲ ਕਰਾਂਗੇ ਈਮਾਨ ਲਿਆਵਾਂਗੇ ਅਮਾਲ ਸਵਾਲੇ ਕਰਾਂਗੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਵੀ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾ ਦੇਵਾਂਗਾ ਮਨ ਵਾ ਮਈਆ ਅਮਲ ਮਿਨ ਸਵਾਲਿਹਾਤੀ ਮਿਨ ਜ਼ਾਕਰਿਨ ਔਨ ਸਾ ਵਹੁ ਵਾ ਮੂਮਿਨੁਲ ਫੌਲਾ ਇਕਾ ਦੁਖਲੂ ਨਲ ਜੰਨਤਾ ਫਰਮਾ ਵਲਾ ਯੁਜ਼ਲਮੂ ਨਨ ਕੀ ਰਾ ਅੱਲਾ ਆਂਦੇ ਨੇ ਨੇਕ ਅਮਾਲ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਿਰਫ ਰਿਜ਼ਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿਆਂਗਾ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਵੀ ਦਿਆਂਗਾ ਤੇ ਇੱਕ ਜ਼ਰਾ ਬਰਾਬਰ ਵੀ ਤੇਰੇ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਆਈਏ ਜ਼ਰਾ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਇੱਕ ਬਸਤੀ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਜ਼ਰਾ ਬੱਲਾਹੁ ਮਸਲਨ ਗਰੀਅਤਨ ਕਾਨਤ ਆਮਿਨਤਮ ਮੁਤਮਇਨਤਨ ਮੁਤਮਇਨਤੈ ਯਾਤੀ ਹਾਰਿਜ ਕੋਹਾ ਰਗਦਮ ਮਿਨ ਕੁੱਲੀ ਮਕਾਨਿਨ ਫਕਫਰਤ ਬਿ ਅਨੂਮਿਲਾਹੀ ਫਾਜ
رزاقہ اللہ لباس الجوع والخوف بما کانوا یصنعون۔ اللہ دے نے ایک بستی دی مثال بیان کر دینو، بستی والے نا بڑے نیک سن، بڑے نیکوکار سن، اللہ نے انہاں دے اتے نعمتاں دا میہ پا چھڈیا سی۔ پہلی گل اے وے انہاں بستی والیاں نو اللہ نے امن دتا سی، پھر انہاں نو اللہ نے رزق دتا سی۔ اللہ اللہ انہاں پھل سن مکر اندر ہی نہیں سراؤندے، انہاں بستی والیاں نے اللہ دی نشکری کیتی، انہاں بستی والیاں نے اللہ دے نال اللہ دیاں نعمتاں دا شکر ادا نہ کیتا۔ جدو انہاں نے شکری فقہ فرت بے انو ملا، اللہ دیا نعمتاں دی انکاری کیتی، اللہ دی نعمتاں دی نشکری کیتی۔ فازاک اللہ لباس الجوع، اللہ فرماندے نے جدو انہاں نے کفر کیتا، میریاں نعمتاں دی نشکری کیتی، میں انہاں تے بھوک مسلط کر دتی، دشمناں دا روب مسلط کر دتا۔ کس واسطے؟ بما کانو یصنعون، انہاں اعمال دے تحت جو اے دنیا وچ کردے سن۔ اس واسطے جڑا گناہ ہے نا وہ بندے دے رزق دے دروازے بند کر دیندا ہے، یہ گل یاد رکھ لو۔ جڑا گناہ ہے نا اللہ گناہ دی وجہ تو عروج نو زوال چ بدل دیندا ہے۔ گناہ دا سب تو زیادہ نقصان تیرے دل تے ہوندا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک فرماندے نے ورائیت الذنوب تمیت القلوب قد یورث الذل ادمانها وان ترک الذنوب حیات القلوب وخیر لنفسی کا اسیانها۔ گناہ کرے گا دل مردہ ہو جائے گا، گناہ کرے گا دل مردہ، مردہ دل دی کی امانت یعنی نشانی ہے؟ اینو موسیقی چنگی لگدی ہے، قرآن چنگا نہیں لگدا، اینو جھوٹ چنگا لگدا ہے، سچ چنگا نہیں لگدا، بول دے نہیں، اینو شرک چنگا لگدا ہے، توحید چنگی نہیں لگدی، اینو بدعت چنگی لگدی ہے، سنت چنگی نہیں لگدی۔ 24 گھنٹے مسجد وال آون تے دل ہی نہیں کردا، دل مردہ ہو گیا ہے۔ تے جگہ دے پیر فرماندے نے الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلہ وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ أَلَا وَهِيَ الْقَلْبُ۔ او دنیا والے ہو، تواڈے جسم چ ایک گوشت دا ٹکڑا ہے، اگر او ٹھیک ہے پورا جسم ہی ٹھیک ہے، اگر ٹکڑا فاسد ہے تے پورا جسم ہی فاسد ہے۔ او ہے کی؟ او تواڈا دل ہے۔ او ویکھیا جی دل کے کوئی نہ بولو تے صحیح کی ہویا؟ حضرت امام حسن بصری قید رحمت اللہ علیہ بسرا دے بازار چ جا رہے نے تے ایک حکیم دی دکان تے جاندے نے، آندے نے حکیم نو حل اندک دوا ان یغفر الذنوب و یشفی مرض القلوب۔ او حکیم صاحب، تواڈے کو کوئی ایسی دوائی تے مجون ہے جدے نہ بیمار دلاں نو شفا مل جائے تے گناہ معاف ہو جان؟ حکیم بھی اللہ دی یاد چ غرق ہویا۔ حکیم پتہ کی آندا ہے؟ تقوی دیاں جڑاں للو، عجز و انکساری دیاں جڑاں للو، توبہ دیاں گٹکاں للو، استقامت دا چٹو بنا لو، انہاں تینا چیزاں نوں وچ پا کے کٹ لو، اللہ دی یاد دی دیج کی بنا لو، اس نسخے نوں دیج کی پا دیو، تھلے محبت الہی دی اگ بال دیو، جدو اے نسخہ پک جائے نوں صبر دے پیالے جی پا لو، شکر دے پکھے دی چل نہ ٹھنڈا کر لو، الحمد دی چمچی نہ کھا لیا جے، اللہ گناہ معاف کر دین گے، بیمار دلاں نوں شفا یاب کر دین گے۔ کو سمجھ بھی آن ڈئی جے گے کوئی نہ؟ وہ بول دے نہیں۔ اس واسطے میرے بھائیو گناہ نو چھوٹا سمجھ کے کرنا نہیں۔ اے دے تو بعد ہن پہلا دوسرا سبب جیڑا ہے وہ تقوی ہے۔ تقوی وی رزق دے اندر فراوانی دا سبب بندا جے۔ کتھے لکھیا ہے؟ اللہ فرماندے نے و مَن یَتَّقِ اللَّهَ یَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ جیڑا بندہ رب کولوں ڈر جاندا ہے، تقوی اختیار کردا ہے، تے اللہ اونوں دکھاں مصیبتاں پریشانیاں دے جال چوں ایویں کڈدے نے جویں مکھن چوں اسا
आसानी ना वाल खिंच लईदा। ते अल्लाह रिजक उथों देंदे ने जिथों वहमो गुमान भी नहीं करता। वमैयत्तकिल्लाह यजअल्लहु मखराजा वयरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब। एक और कुरान का मुकाम याद आया, अल्लाह फरमाते ने वलौ अन्ना अहलल कुरा आमनु वत्तकौ लफतहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाई वल अर्ज। कुरा करिया दी जमे, अगर पिंडा वाले बस्तियां वाले शहरां वाले ईमान ले उन ते रब को लो डर जान तकवा इख्तियार करन ते अल्लाह फरमांदे ने मैं अरशे मुअल्ला तो इना वास्ते रहमत दे फाटक ही खोल दिया, बरकतां दे दरवाजे खोल दिया। रब ना जदो यारी होए ते जग ना वगाड़ी भी होए ना ते समझो परवाह ही कोई नहीं, ते जे रब ना वगाड़ ले ना बंदा ते जग सारा यार होए समझो इत्थे भी बचा नहीं ते अगे भी बचा रही। वो समझ आउन डई जे कि कोई ना। अल्लाह देने वाली लिबास तकवा जाली का खैर, तकवे दा लिबास पालो, तकवे दा ये थोड़े वास्ते बेहतर है। वतज़व्वदु फइन्ना खैरत ज़ादी तकवा। अल्लाह थानू सारे नू हज उमरे ते लै जाए, कह वो आमीन। जदो जाना है ज़ादेरा लैके जाओ, लेकिन बेहतर ज़ादेरा थोड़े दिलां दा तकवा है। किते अल्लाह फरमांदे ने लैयना अल्लाह लहू मुहा वला दिमा उहा वला कियना लहू तकवा। मैनू थोड़ियां कुर्बानियां दा गोश्त नहीं चाहिदा, ना खून चाहिदा, थोड़े दिलां दा तकवा चाहिदा। ते किते अल्लाह फरमांदे ने मेरे महबूब जी ऐलान कर दियो, मैनू तुहाडियां बरादरियां कुनबे कबीलिया ना प्यार नहीं। मेरे हां वो इज्जत वाला नहीं जिदे को माल बहुत है, मेरे हां वो इज्जत वाला नहीं जिहड़ा प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर है, मेरे हां वो इज्जत वाला नहीं जिदा खानदान दे अफराद बहुते ने, मेरे हां वो इज्जत वाला नहीं जिदियां जिदे कोलो माल रोजाना ज्यादा आ रहा है। बल्कि इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, अल्लाह दे नजदीक सब तो ज्यादा इज्जत वाला वो है जेड़ा मुतकी ते परहेजगार है। ते तकवा है की है, जरा गौर करो ना। तकवा किनू आंदे ने, आओ जरा गौर कीजिए। एक अरबी का शेर है, आओ जरा गौर करो, मैं पढ़न लगा। आंदे ने खलिज़नूबा सगीरा हा व कबीरा हा ज़ाकतुका। फिर कह दियो वसना अकमाशिन फौका अर जिशौ का यहजरो मायरा लाता किरन सगीरतन इन्नल जिबाल मिनल हिसा। छोटे बड़े गुनाह नु छड़ देना इदा ना तकवा है, इदा ना तकवा। ते गल बड़ी आंदे ने जिस तरह बंदा निकलदा दो कन्या दी वाड़ा लगियां होन ना ते विचों नहीं बंदा चले ते अपने कपड़े कुंज के नहीं गुजरदा। बोलिए कपड़े कुंज के गुजरदा ना, सज्जो खब्बो कंडा ना लग जाए। फरमाया इदा ना तकवा कि मोमिन दुनिया दी वार चो जिंदगी गुजार के जांदा है, अपने कपड़ियां नू कुंज के जांदा है। फरमाया छोटे छोटे कई कर मिल के पहाड़ बन जाते ने, बनते ने कि नहीं। और बोलो तो सही, शेखुल कुरान मौलाना मुहम्मद हुसैन शेखुपुरी रहमतुल्लाह अलैह बड़ी कमाल की गल करते सुनांदे ने, छोटिया वड्डियां कुल बुराइयां। ओए छोटिया वड्डियां कुल बुराइयां, छोड़न तकवा सोई कन्या वाली धरती ते जिवें तुरे मुसाफर कोई। छोटे नू ना छोटा समझे बच बच कदम टिकावे, दे
तौफीक खुदावंद आलिम लंग सलामत जावे। ओ छोटे कई कर कठे हो कर बनन पहाड़ उचेरे, छोटियां औंगना ला परवाइयों कईया दे रोड़े नी बेड़े। ओ गोड़े नफस सवारी करके कीते ही सैर अगाह, रात उमर दी सिर ते आ गई वागा मोड़ पिछा। आइए मैं एक वाकया सुनान लगा। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कैद रजी अल्लाह ताला अनहुमा निकले मदीने तो बाहर, खाना लैके निकले ने ते जाके ना एक पहाड़ दे उते ऐसा सुफरा विछाया दस्तरखान उते खाना टिकाया ते सामने ना एक चरवाह है वो बकरियां चारण दे है। ते हजरत अब्दुल्ला बिन उमर आंदे ने यारा अल गनम ताल असिब मिना मिन हाजी ही सुफरा, ओ भाई चरवाहे उड़ा दोवें जने रल के ते खाना खाने आ। ते वो चरवाहा गो की आंदा है अब्दुल्ला बिन उमर जी इन्नी साइमुल मैं ते रोजा रखे आए। मैं की रखे है? रोजा रखे है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर आंदे ने अफी मिसले हाजल यौम अल हारु शदीद समूमहु, एडी सख्त गर्मी है अरब दी ते शिद्दत दी गर्मी दे अंदर पहाड़ दी चोटी ते बकरियां पे चारना है ते नाले रोजा रखे आई। ते जिहड़ा चरवाहे जवाब दिता मरीद क्या वाले हो लखा मन सोना होए लेके ला जो आकदा नहीं हुंदा, आंदा इन्नी उबादिर हाज़िहिल अय्यामिल खालिया। फरमाया अब्दुल्ला बिन उमर मैं चाहना वा कयामत दा दिन होए मेरा नामा अमाल फोलिया जाए ते विचो गर्मिया दे रोजे निकल। ते हजरत अब्दुल्ला बिन उमर आंदे ने मैं इहदा तकवा ना चेक करा, मैं चेक ना करा ये कि तकवा रोजा ते इन्हें गर्मिया के रोजे ते रखदा ते रोजे हुण गर्मी की शिद्दत च नफली रोजे रखना आम बंदे दे वस दी गल नहीं, इत्थे फर्जी नहीं लोग रखते। ते हजरत अब्दुल्ला बिन उमर आंदे ने अल्लाह अल्लाह ओए चरवाहे आ वाहुवा युरीदो यख तारे बाता बेराहू नूती कलहमा वसामनहा। इनिया बकरिया ने तो इन्हों चो एक बकरी तो लिया फड़ के तो बकरी जिबा करने गोश्त बनाने तेनों भी खुआवगा आप भी खावगा नाले तेन उस बकरी की कीमत भी देंगा नाले गोश्त भी देंगा। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने इस चरवाहे नु किया इतने पता लगता बंदे च ईमान किन्ना तो तकवा किन्ना। अज साडिया तनहाइया किनिया गंदिया ने लोगों के सामने रुमाल इतने सुटिया हाथ च तस्बी है मणके से मणका सुटदा पिया ते जो तनहाई होंदी है उदो इंतहाई गंदी। क्यामत का दिन होएगा लोगों के अमाल नेकियां तहामा पहाड़ के बराबर होनगियां, अल्लाह फूक मारन दे हवा मनसूरा बना के उड़ा देंगे। हवा मनसूरा का पता जी जो सूरज चढ़ता है तो दीवार दे विच एक सुराख होए ना उहदे विचों धुप अंदर आउंदी है वह लाइन होंदी है लाइन दे विच निके निके जर्रात होंदे ने उन्हां जर्रियां नूं अरबी च हवा मनसूरा किया जाता है। अल्लाह क्यामत दे दिन फूक मारनगे इहदियां नेकियां पहाड़ां दे बराबर होणगियां, रेजा रेजा होके निके निके रेजे होके उड़ जाणगियां। सहाबा कहण लगे अल्लाह दे रसूल वो केड़े लोग ने सानू भी दसो अही उन्होंने कोलो बच के रहीए। फरमाया वो लोग होणगे जिन्हां दी तनहाई पकीजा नहीं होएगी। हुण साडा मोबाइल है जिहड़ा एवें मालूम करो कि ये हदीस अज दे बराबर ही है आ मौजूदा अयाम दी ते नाजल होई है। हुण मोबाइल कोल है तनहाई च बैठा दुनिया का गंद वेना पिया
ये बंदा कहेगा अल्लाह मेरे ते इनिया नमाजा सन रोजे सन अल्लाह इन्हें सदका तो खिरात हज मेरे सारे ही तुर गए। फरमाया दुनिया नू वखान दी वारी आउंदी सी ते बड़ा नेक बनना स, जो मैनू वखान दी वारी आउंदी सी जालमा मेरिया हदा भी तोड़ना स। तन्हाई दी जिंदगी पाक कर लो, मिताना दी जिंदगी ऑटोमैटिक ही पाक हो जाएगी। जाओ जिदी तन्हाई गंदी है अल्लाह दे हाँ बड़ा गंदा इंसान है कि रब नू वखान दी वारी आउंदी है ते दियां। नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक बीबी है जुलैखा सतवें कमरे च लै जांदी है, दरवाजे बंद कर लैंदी है ते अपने जिस्म दे कपड़े उतार देंदी है ते सामने ना एक नुक्कर च बुत पिया ओदे उत्ते इस तरह करके कपड़ा पा देंदी है ते नबी यूसुफ आंदे ने बीबी ए की करनी है पई। फरमाया वे यूसुफा मैनू एदे कोलो गुनाह कर दिया शर्म आउंदी है ते नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम दियां अखां चो आंसू आ गए। फरमाया बीबी तेरा रब ते परदे पाया लुक जांदा है, मेरा रब सतवीं कोठरी च भी वेंदा है। अल्लाह अल्लाह फिर बीबी आंदी है कालत हई तलक वे यूसुफ मेरे वल तकते सही वेखते सही ते नबी यूसुफ आंदे ने बीबी मैं तेरे वल वेखा के वेखण वाले वल वेखा। अल्लाह ये की बन गया सतवीं कोठरी ए दरवाजे बंद ने। फरमाया यूसुफ सतवीं कोठरी च तू मेरा ध्यान रखिया मैं तेरा ध्यान रखांगा। अल्लाह किवें? फरमाया दौड़ना तेरा कम है, दरवाजियां दे तालियां नू तोड़ना मेरा कम है। नजर पे आ याकूब पैगंबर ते मुंह विच उंगली पाई नाल इशारिया मना करेंदा ते देंदा हाल दुआई जद मेरी नू दाग न लाई। पुत्रा वेखी मैं तेरा बाप भी पैगंबर है, तेरा दादा इसहाक भी नबी है ते तेरा परदादा इब्राहिम भी नबी है। ओए जद मेरी नू दाग न लाई ऐ फरजंद प्यारे नबी यकूब मना करेंदा उंगली नाल इशारे। ओए मना कीता सी ख्वाब न दसी, मना कीता सी ख्वाब न दसी ऐ फरजंदा तेनू इस गलों अज पई जुदाई ते फिर न मिलिया मैनू। अल्लाह अल्लाह वेख लो मेरे वल तवज्जो करे आजे। नबी हजरत अब्दुल्ला बिन उमर आंदे ने इथों एक बकरी फड़ लिया ते अगों चरवाहा की आंदा अब्दुल्ला बिन उमर नू आंदा इन्नाहा लई सतली बेगानमिन इन्नाहा गनम सैयदी। ओए अब्दुल्ला बिन उमर बकरियां मेरियां नहीं, बकरियां ते मेरे सरदार दियां ने ते ओ केड़ा वेंदा ही पिया इनिया चो एक लै भी आएगा ओनू केड़ा पता लगना ते अगों जरा चरवाहे ने जवाब दिता है इधर मेरे वाल वेखिया जे वाहू वा राफे उन इस बाहू इल समाए ऐसरा अपनी उंगल आसमान दी तरफ कर दै ते आंदा ओए अब्दुल्ला बिन उमर मैनू एक गल दसना जे सरदार नहीं वेंदा ते ऐन अल्लाह मेरा रब किथे वे। ऐन अल्लाह सरदार ते नहीं वेंदा पर मेरा रब किथे वे। ऐन अल्लाह अब्दुल्ला बिन उमर नू इस गल ने
झंझोड़ के रख दिता है, खाना भी भुल गया, जल्दी ना उठते ने मदीने जाते ने, पता करते ने चरवाहा किदा किदा गुलाम है, जाके उन्हें मिलते ने, उन्हें मुंह मंगे पैसे देंदे ने, इन्हू खरीदते ने, इन्हू आजाद कर देंदे ने, ते नाल उहदे कोलों जिहड़ी 300 बकरी है उहदी कीमत भी अब्दुल्ला बिन उमर देंदे ने, उह 300 बकरी खरीद के दे तकवे दी वजह तो इन्हू तोहफा दे देंदे ने। अल्लाह उनु दुखा मुसीबतां परेशानियां चो एवें करदे ने जिवें मक्खन चो आसानी ना वाल खिंच लईदा ते रिज़क उथों देंदे ने जिथों वहमो गुमान भी नहीं करदा। ऐ ना चार मुहद्दस ने मुहम्मद बिन जरीर अत-तबरी, मुहम्मद बिन इसाक, मुहम्मद बिन खुजैमा, मुहम्मद बिन हारून, चार मुहम्मद नामी आदमी ने अपने घरां चो निकलदे ने दीन सिखण वास्ते, पहुंचदे ने एक मुल्क दे अंदर, उस मुल्क च पहुंचे ते वेख्या जिहड़ा खाणा सी अपने नाल लैके गए, खजूरां खजारां मुक जांदियां ने, एक कमरा इन्हां लिया, उस कमरे दे विच बह जांदे ने, खाण नूं कुछ नहीं, पीण नूं कुछ नहीं, ते हुण आपस दे अंदर मशवरा करदे ने, मशवरा की करदे ने भई हुण इस तरह करिए, एक बंदा जाके मंग के लियाए ते तीन बंदे दीन पढ़न, वो जिहड़ा मंगण वाला है वह मंग के लियाए ते तिना बंदिया ने जिहड़ा दीन पढ़िया होए वह एक नूं पढ़ाण जिहड़ा मंगण जाए, तो हुण पहला दिन ते कुड़ा पै गया, कुड़ा निकलिया जनाब मुहम्मद बिन इसहाक दे नाम, आंदे ने चल बई तू हुण मंग के लिया, असी तिने दीन पढ़ने, जो शाम नूं आएगा ना जिहड़ा असा पढ़िया होएगा तेनू पढ़ा देंगे। ते ये पता की आंदे ने अम हलूनी हत्ता उसली रकातैन, मैनू मोहलत ते दिओ यार थोड़ी जी, मैं दो रकतां पढ़ ला। मुहम्मद बिन इसहाक आंदे ने मैनू मोहलत दिओ, मैं दो रकतां नमाज पढ़ ला। इन्हें दो रकतां नमाज नीत लईए, रात दा टाइम है, सवेरे इन्हें मंगण जाना ते रात नूं दो रकतां नमाज नीती है, ते वक्त दा बादशाह जिहड़ा उहनूं ख्वाब आउंदी है, चार बंदे आए ने तेरे शहर च दीन सिखण वास्ते, उहनां दे कोलों तोशा मुक गया, उहनां दे कोलों खाण पीण दा समान मुक गया, ते उहनां नूं समान पहुंचा, उहनां दी मदद कर। एक रात दे विच इहनूं ख्वाब तीन दफा आउंदा है, ते बादशाह नूं तीसरी दफा वह दरवाजा भी विखाया जांदा है, ते इस बंदे दा नाम मुहम्मद बिन इसहाक भी दस्या जांदा है। सुबह हुंदी है ना ते ए बादशाह सीधा आउंदा है, आण के ओही दरवाजा खड़कांदा है ते पुछदा है, आकारा अलबाब दरवाजा खड़कांदा है, मन मिनकुम मुहम्मद बिन इसहाक, ओ तुहाडे विच मुहम्मद बिन इसहाक कौन है भाई, वाहुआ कायम युसली, नमाज पढ़ते ने, कह लगे जी वह जो नमाज पढ़ रहा है मसले ते मुहम्मद बिन इसहाक। बादशाह वक्त अंदर वड़िया, फाखराजा सुरतन अपनी थैली कढ़ी, एक दिरम दिनार दी ना वह थैली, मुहम्मद बिन इसहाक ने सलाम फेरिया तो झोली च सारी उल्टा दी। अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह, वेखो दो रकतां च किन्नी ताकत है, कदी पिछली रात होए कमरे की बत्ती बंद करके दो रकतां पढ़ के वेखते सही, वो तो इमरान खान कुर्सी ते बहन का भी मजा नहीं आता जिहड़ा पिछली राती रब अगे रोंदा हुंदा। अल्लाह अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने फरमाया नहीं दो रकतां ही पढ़ लो, बहुती नहीं जे पढ़ी जाती, पहली रकत च फलक पढ़ ला, दूजी च नाज पढ़ ला। आका फरमाते ने जिन्हें 11 है तो पढ़ के दो रकतां नमाज पढ़ी जिंदगी का मामूल बना लिया, ते कयामत दे दिन इहनूं गाफला चो नहीं उठावांगा, तहज्जुद गुजारा चो उठावांगा। एक बारी यार कुछ करने वाले बनीए तो सही, बोलते नहीं, दो रकतां पढ़ोगे ना इंशाल्लाह। इन्हें हुण जदों वो दिरम दिनार वाली थैली लुदी ना ते नाल पता की आंदा है, इज़ा नफिदत अरसलू इलैया अहदन, जदों ये पैसे थोड़े कोलो मुक जान तुसी आप नहीं आना, किसे अपने खादम नौकर नू भेज दिया, जे बादशाह वक्त कहिंदा मैं खुद चल के आवांगा। नाले भी सुन लो
थोड़े चौदह गवर्नमेंट की तरफों महीने का वजीफा भी लग गया। तुम दीन पढ़ो तो थानू तनखा गवर्नमेंट देगी, तो जो पैसे मुक जान तुम बंदा भेजना, तुसा मेरे को चल के नहीं आना, मैं थोड़े को आवांगा। क्यों? तुम दीन दे खादम हो। उलामा की इज्जत करया करो, एहतराम करया करो। हुण की आने आ मौलवी जरा का ओ मौलवी साहब तनखा उतो घरों फड़ लिया जे आते हो कि नहीं बोलते नहीं, वह मौलवी नू तनखा वो मसले दे दिया करो। ए इज्जत है, ऐ वकार है, तो मौलवी नू अपनी मसीत का मुलाजम ना समझिया करो। साडे चो ये चीज खत्म हो जाए ना कि मौलवी साडा मुलाजम है, ना आलिम दी खतीब दी कारी दी इज्जत एहतराम तौकीर उदी खिदमत खुश होके करो। मनु याद है हाफिज अब्दुल्ला साहब शेखुपुरी रहमतुल्लाह अलैह, ये सन तकरीबन कोई 99 दी गल है, 99 हाफिज साहब 2000 मैं शेखुपुरे जलसे ते गया ते हाफिज साहब ने मैनू 5000 दिता। मैं उदो काम हो गई सन ते मैं कोस्तान ते बह के गया ते मैं क्या हाफिज साहब कितने भुलेखा तो नहीं लग गया मैनू 5000 रुपया देन दे। उदो हाफिज साहब कहन लगे नहीं नहीं फड़ फड़ लै ये तू सारा साल यही पैसे तो नहीं खाने, तो हम असी की करना मसीत के करोड़ा रुपये ला छा मौलवी देने की वारी आँदी फिर आने अल्लाह करे मौलवी लोहे ला लें लभ जे है वक्ती तौर पर मसले के खिलारो बाज बारी च रख छो बोलते नहीं। अल्लाह मौलाना इस्माइल सलफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते होंगे सन मस्जिद के पैसे लाने नालों मसीत के मौलवी के पैसे लाओ जिदी वजह तो मस्जिद आबाद है, तो जे मस्जिद क्लीन पा छड़े टैला ला छड़िया तो मसीते ही पैसे ला छड़े तो मसीते क्लीन किसे चटना जे मौलवी चंगा ना होया। इस वास्ते हुण वक्त का बादशाह आंदा तुसा नहीं आना, मैं थोड़े को चल के आवांगा। ऐ जे तकवा जिहड़ा बंदा तकवा इख्तियार करदा अल्लाह ओदे वास्ते रिज़क दे फाटक ही खोल देंदे ने। सुभान अल्लाह। दो गए, पहला ईमान और अमल सवाले, दूसरा की है तकवा, हुण तीसरा आ गया इस्तगफार। इस्तगफार कसरत ना करो, गुनाहों की माफी मंगो, अल्लाह थानू रिजक देंगे, माल देंगे, औलाद देंगे, चहल पहल कर देंगे। किथे लिखे है? इमाम हसन बसरी कह दो रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने कोल ना एक बंदा आया ते आन के आंदा जी इमाम साहब बारिश नहीं हो रही दुआ कर दो, फरमाया इस्तगफार कर जाके। दूजा बंदा आया जी मेरे को माल को नहीं, फरमाया तू भी इस्तगफार कर। तीजा बंदा आया जी औलाद कोई नहीं, फरमाया तू भी इस्तगफार कर। चौथा बंदा आंदा जी मेरा फसल सुक गई है बाग सुकन दे है, फरमाया नहरा चो पानी भी सुक गया, फरमाया तू ही इस्तगफार कर। ते कोल कोई दरवेश बैठा सी सैयद अब्दुल्ला शाह वर्गा शाह साहब वर्गा, आंदा जी इमाम साहब मरीज ते अलग अलग आए ने, मर्जा ते अलग अलग ने, ते पुड़ी सारिया नू इको ही दे छड़ी जे। इमाम हसन बसरी आंदे ने मैं पुड़ी अपने कोलो नहीं दिती, मैं रब दे कुरान चो दिती है। फकुल तुस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहू काना गफारा युरसिलिस्समा अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बि अमवालिम व बनीन व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। ये मैनू दसो सुन के को अमल भी करांगे कि नहीं, बोलो। अल्लाह अल्लाह कहिंदे ने जिन्हें इस्तगफार कीता फकुल तुस्तगफिरू रब्बकुम अपने रब दे कोलो गुनाहों की बख्शिश मंग लवो। फायदा की होएगा? मैं आसमान तो मीह पा देंगा ते थोड़ी मदद मालां दे नाल भी करांगा ते औलादां दे नाल भी करांगा। ते जेड़े कारोबार बंद होए नहीं ना
इन्हां कारोबारां नूं खोल देंगा, जिहड़े कारोबारां च बरकत नहीं मैं तेरी मिट्टी भी सोना बना देंगा। एक बारी तू इस्तगफार करके वे ते सही, इस्तगफार दियां बरकतां बड़ियां ने। इस्तगफार कर, जगां दे पीर दी हदीस सुनान लगा ते कमाल दी हदीस है। अन अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास इन रजी अल्लाह तआला अन्हुमा काल काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मन अक्सर अल इस्तगफार मिन कुल्ली हम मिन मखराजा मिन कुल्ली हम मिन फराजा व मिन कुल्ली जीकिन मखराजा व रजा कहू मिन हई सोला यहता सिब। जेड़ा बंदा इस्तगफार कसरत ना करता है, बंदा या बीबी है, रब कोलो कसरत ना इस्तगफार करदा, अल्लाह दे दुखा मुसीबतां परेशानियां चो इनू कढ लैंदे ने, इहदी हर तंगी नू दूर कर देंदे ने, ते अल्लाह रिज़क उथों देंदे ने जिथों गुमान भी नहीं करदा। हुण मसला है वे, हुण असी मोबाइल चलाईए कि इस्तगफार करिए, बोलदे नहीं। ये मोबाइल बड़ी भैड़ी लानत है, फायदे भी बड़े ने नुकसान भी इन्हें बड़े की। जदों का मोबाइल आ गया कुरान को घट ही पढ़द, पूरा मजमा चंद बंदे होने ने जेडे कुरान पढ़ते, कुरान भी रिजक च फरावानी का सबब जे। नबी अली सलाम का एक सहाबी नहीं आया कह लगा अल्लाह रसूल मेरा छोटा भाई जेड़ा है वह घर च कुरान ही पढ़ी जाता है, मैं काम करना, उन्हें कहो तू सवेरे कुरान पढ़े करे ते शाम नू मेरे ना काम भी करे करे। ते अल्लाह दे रसूल नू समझाओ ना वो कुरान ही पढ़दा, मैं कल्ला ही काम करना, आखिर मैं कल्ला। ते आका फरमांदे ने कुरान कर च वो पढ़दा, उहदे कुरान पढ़न दी वजह तो अल्लाह रिजक तेनू देंदे ने। कैसी गल है, एक रुकू ही पढ़ो, एक पाइया पढ़ो, अद्धा पारा पढ़ो, पौना पारा पढ़ो, पूरा पारा पढ़ो, जे नहीं पढ़न जोगे एक रुकू ही पढ़ लिया करो, खुदा दी कसम इस कुरान च बरकत बड़ी जे। आका फरमाते ने एक बंदा नफल पढ़ता है नफलां च मंगता है, एक बंदा जिहड़ा दुआ करता है दुआ च मंगता है, बोलते नहीं। एक बंदा कुरान ही पढ़ी जा रहा है, अल्लाह ने दुआ च जिहड़ा मंगता है मंगण वाले नूं उदों मिलना है, वह मंगता ना, ते नफलां च भी मंगता है। एक बंदा कुरान पढ़ता मंगता नहीं, आका फरमाते ने कुरान पढ़न वाले नूं अल्लाह बगैर मंगण तो ही अता करी जा रहा है। इस वास्ते मेरे भाइयो अस्तगफिरुल्लाह वा तूबु इलैही, अस्तगफिरुल्लाह वा तूबु इलैही, अस्तगफिरुल्लाह वा तूबु इलैही, अस्तगफिरुल्लाह वा तूबु, इहनूं वतीरा बना लै। जिथे गीबतां करना, चुगलियां करना, गालां कढ़ना, जबान दे विचो थे इस्तगफार पढ़। हाँ, इमाम अहमद इबने हंबल, सब कह दो रहमतुल्ला, फिर कह दो इमाम साहब कौन ने जिन्हों चार बादशाहों ने मारिया, केड़ी गल तो कि कह कुरान मखलूक है। ते वाग इमाम अहमद इबने हंबल कोड़े खा के भी आंदा है अल कुरान कलामुल्ला, कुरान अल्लाह दी कलाम है। एक बादशाह कहन लगा चौथा मौली साहब बड़े जिद्दल हो, कोड़े खांदे हो, जिद तो नहीं हरदे, ते तेरे पीछे आन के तेनू छुड़ांदा भी कोई नहीं, तेनू आन के कोई आंदा भी कोई नहीं, ते मिलदा भी नहीं, तेरी इन्नी कोई इज्जत है। इमाम साहब फरमान लगे हो बादशाह कान खोल के सुन, तेरी मेरी इज्जत का पता उदन लगना जिदन जनाजे उठने। बादशाह वक्त मरे बगदाद दे चौक च चार पाई पई है, तो उस चार पाई नूं कंधा देण वाला कोई नहीं, बादशाह वक्त दी चार पाई पई। अहमद इबने हंबल दा जनाजा उठिया, अल विदाया च इमाम इबन कसीर लिखदे ने 20 लाख बंदे ने शिरकत की, और इमाम साहब दा जनाजा वेख के 25 तो 30 हज़ार यहूदी ईसाई कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। जदों जनाजा पढ़ के लोग फारग होए, आवाज आई इनू ते माफ कर ही छड़िया, जिन्ना इहदा जनाजा पढ़िया मैं उन्होंने गुनाह भी माफ कर छड़े ने। ओ कई जनाजे होंदे ने जिन्हां दी वजह तो जनाजा पढ़न वाले बख्शे जांदे ने, ते कई जनाजा पढ़न वालियां दी वजह तो जनाजा बख्शिया जांदा।
इमाम साहब जा रहे सन बस्ती सी एक पिंड सी ओदी मसीत च वड़ गए। कहन लगे रात पै गई है पैदल सफर है इत्थे मसीते ही सौ रहिने आ ते सवेरे उठांगे सफर करांगे। मस्जिद दा जिहड़ा खादिम सी ओह कहन लगा मौली साहब बाहर निकलो। उदों किहड़ा नैट दा दौर सी वी हर बंदा ही पहचानदा सी वी आ यूसुफ सरूरी आउण डिया आ अब्दुल रज़ाक साजे साहब ने आ बलोच साहब ने हुण ते हर बंदे दी जेब च ही वड़े आ बोलदे ने दूरों ही पहचान लेंदे ने किते राज वी खलो जाईए ते एवें चार पंज बंदे दुआले खड़े हो जांदे ये सब दीन दियां बरकतां ने साडा कमाल को नहीं साडे वर्गे ते कई पौंदे ने उहनां नूं चाह दी प्याली नहीं पुछदा ते भाई इशफाक साहब ने शाम तो लोग कर लग के ना पता नहीं किन्नियां कु नेमतां खवा छड़ियां ये दीन दी बरकत जे दीन दी अल्लाह ताला इन्हां दे रिज़क च बरकत अता फरमा भाई अब्दुल जब्बार दे रिज़क च अल्लाह बरकत अता फरमा सारे भाइयां नूं अल्लाह खुला रिज़क दे फरावानी अता फरमा गैब दे खजानिया चो हलाल रिजक वाफर मिकदार च दे उची कहो आमीन। तो मैं बात कर रहे हैं इमाम साहब फरमान लगे मैं भी इत्थे सोना है वो आके नहीं मौली साहब बाहर निकलो। इमाम साहब आंदे ने नहीं मैं अंदर सोना है वो आके बाहर निकलो वो आंदे ने अंदर सोना है ये रौला चलता पिया। एक बंदा बूहे के अगों नहीं लंघदा ये नान भाई ये नान लांदा है आ नान लाने वाले नहीं होंगे और आ की रौला पिया भी थोड़ा उन्हें कहा जी ए रौला उन्हें कहा रौला दे मकाओ मौली साहब तुम घर आओ हाँ तुम घर आ जाओ। वो घर लै गया नान भाई इमाम साहब ने चार पाई डाह दी इमाम साहब सौ गए पिछली रात का टाइम होया ना हुण उन्हें आटा गुनना सी वो नान लाने वाले ने वो आटे की लप भरे तो कहे अस्तगफिरुल्लाह वा तूबू इलैही फिर लप भरे आंदा अस्तगफिरुल्लाह वा तूबू इलैही फिर लप भरदा कहिंदा अस्तगफिरुल्लाह वा तूबू इलैही आटे नूं मुकियां देंदा अस्तगफिरुल्लाह पेड़ा करदा अस्तगफिरुल्लाह रोटी पकांदा अस्तगफिरुल्लाह उहदे इस्तगफार दे शोर ने इमाम साहब ने जगा इमाम साहब आंदे ने अरे भाई आ जिहड़ा पढ़ रहे अस्तगफिरुल्लाह दा कोई फायदा भी है ही रौला ते बड़ा पाई आंदा मौली साहब कोई एक फायदा होए ते दसा जिदन दा ए विरद शुरू कीता रब ने रिजक दे फाटक ही खोल छड़े ने ते दूजी गल ए वे जेड़ी दुआ कीती अल्लाह ने ओही कबूल कर लईए वेखो किन्ने फायदे जे इमाम साहब फरमांदे ने अच्छा आंदा जी एक मौली साहब दुआ रह गई है तुसी मुसाफर हो ते हो सकदा मुसाफर दी अल्लाह बहुत ही सुनदा है सिर्फ एक दुआ रह गई इमाम साहब आंदे ने ओह केड़ी रह गई आ ऐ अल्लाह के दुआ कीती अल्लाह उस वक्त तक मौत ना दई जब तक अहमद इबने हंबल ना वेख लो इमाम साहब ना उठ के सवारे हो गए बह गए तो फरमान लगे तू अहमद इबने हंबल नू जानना आंदा मौली साहब तू ही नहीं जानते जेड़ा अहमद इबने हंबल नू नहीं जानता वह किसी कायनात दे इंसान नू नहीं जानता वो कौन है फरमाया उन्हें कोड़े बड़े खाधे और वाकया तानी इमाम बुखारी बुखारे चो कोड़ा वेखण आया सर बगदाद चल के जिस दिन अहमद इबने हंबल नू मार पैंदी सी जदों कोड़ा वेख्या तो इमाम बुखारी दियां चीखां निकल गई अल्लाह अल्लाह इमाम साहब फरमाते ने अहमद इबने हंबल नू वेखना चाहना है आंदा जी दुआ करो अल्लाह अहमद इबने हंबल मैनू मिला दे पता नहीं किथे रहिंदा है मैं ते उहदे कोल जा नहीं सकदा उहनां दे कोल अल्लाह वह मैनू मिला दे। इमाम साहब दियां डीकां निकल गईयां ते उठ के आंदे ने आ जा मेरे नाल जफ्फी पा के मैनू मेरे मेरे सीने नाल लग मैं ही अहमद इबने हंबल हाँ आजा इस्तगफार दी बरकत ते गल बड़ी बा कमाल है। एक बंदा कोई अल्लाह दी याद विच परुचिया सी ते उन्हें बड़ी बा कमाल गल कीती वो पता की आंदा नाले गुनावां नू सामने रखिया ते आंदा तेरा दर छड के किथे जावां मैं फिर कह दियो और जीरो मीटर शेर सुनान लगा और तेरा दर छड के हाफ जी तेरा दर छड के किथे जावा मैं किन्नू दिल दा हाल सुनावा मैं तेरा दर छड के अल्लाह तेरा दर छड के किथे जावा मैं किन्नू दिल दा हाल सुनावा मैं किदे अगे तरले पावा मैं बुआ होर कोई मैनू वखा दे तू साईं अल्लाह
तेरा दर छड़ के किथे जावा मैं, किनू दिल दा हाल सुनावा मैं, किदे अगे तरले पावा मैं, बुआ होर कोई मैनू वखा दे तू, साई वहदत नाद वजा दे तू, दिल कुदसिया दे तड़पा दे तू, तेरे दर ते मैं आया रोड़ रोड़ के। माशाल्लाह, अल्लाह तेरे दर ते मैं आया रोड़ रोड़ के, तेरियां मिन्नतां मैं करना वा मोड़ मोड़ के, तेरे दर ते मरीद क्या वाले हो, तेरे दर ते मैं आया रोड़ रोड़ के, तेरियां मिन्नतां मैं करना वा मोड़ मोड़ के, सिर सुट के हथां नू जोड़ जोड़ के, एक खैर दा चुटका पा दे तू, दिल कुदसिया दे तड़पा दे तू, तेरे दर जिया दर कोई होर नहीं, अल्लाह तेरे दर जिया दर कोई होर नहीं, मेरिया मिन्नतां तेरे अगे जोर नहीं, मेरिया मिन्नतां तेरे अगे कोई जोर नहीं, मेरे मेरी पापां दी गठरी फोल नहीं, अल्लाह वे खिदू फोलेगा लीरे ही निकल दी है, मेरी पापां दी गठरी भोल नहीं, मेरी पापां दी गठरी भोल नहीं, एक नजर हया दी पा दे तू, साई वहदत नाद वजा दे तू, दिल कुदसियां दे तड़पा दे तू, मिन्नू इस गल तो इनकार नहीं, पापी मेरे जिया विच संसार नहीं, अल्लाह मिनू इस गल तो इनकार नहीं, पापी मेरे जिया विच संसार नहीं, तेरे जिया भी ते कोई गफार नहीं, जा बख्श दिता फरमा दे तू, ते गल बड़ी प्यारी जी आंदे ने, रब्बा आन डिगा दर तेरे ते, रख आसा फजल गनेरे ते, हुन सख्ती करी ना मेरे ते, मी रहमत वाला पा दे तू। इस वास्ते मेरे भाइयो किन्ने असबाब हो गए, ईमान और आमाल सवाले, एक तकवा, दो इस्तगफार, तीन इंशाअल्लाह, ये तीन काम तुसी कर लो, रिजक दे अल्लाह फाटक खोल देगा, अल्लाह ताला अमल दी तौफीक दे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वल आकिबतु लिल मुत्तकीन, वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल मुरसलीन, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، اللهم اشف مرضانا مرض المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، अल्लाह जितने मुसलमान आए अल्लाह इन्हां सारेयां दा आना कबूल फरमा, अल्लाह अपनियां बंदियां ते बंदियां दा आना कबूल फरमा, अल्लाह इस मजमे जिहड़े बे औलाद ने नूरीना औलाद नसीब फरमा, अल्लाह जिहड़े इस मजमे च बे नमाज ने अल्लाह पंज वक्त दा पक्का नमाजी बना, अल्लाह जिन्ने तेरे बंदे बंदियां आए इन्हां नूं दुनिया आखरत दीआं नेमतां नाल मालामाल फरमा, अल्लाह भाई इशफाक भाई अब्दुल जब्बार अब्दुल रज़ाक सारेयां दा इह प्रोग्राम करवाना अल्लाह अपनी बारगाह च कबूल फरमा, अल्लाह इन्हां दे वालदैन दीआं कबरां ते करोड़ां रहमतां नाज़िल फरमा, अल्लाह मेरे इंतहाई प्यारे भाई हाफिज़ अताउर रहमान आमिर साहब दे वालदैन दीआं कबरां नूं अपने नूर नाल मुनव्वर फरमा, अल्लाह इन्हां दे वाल
ਨਾਲ ਦੇਣ ਜਿੱਥੇ ਲੇਟੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬਗੀਚਿਆਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਬਗੀਚਾ ਬਣਾ ਅੱਲਾ ਮੌਲਾਨਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀਗਰ ਉਲਾਮਾ ਜੋ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਅੱਲਾ ਸਭ ਦਾ ਨਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਾਲਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਵੀ ਅੱਲਾ ਰਹਿਮਤਾਂ ਨਾਜ਼ਿਲ ਫਰਮਾ ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਖਾਦਮ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਾਠਾਂ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਇਹਦੀ ਜਵਾਨੀ 'ਚ ਬਰਕਤਾਂ ਤਾ ਫਰਮਾ ਇਹਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਹਾਫਜ਼ੇ ਕੁਰਾਨ ਬਣਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਜਿਤਨੇ ਮੇਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈ ਭੈਣਾਂ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਅੱਲਾ ਸ਼ਿਫਾਵਾਂ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਭਾਈ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੀ ਵਾਲਦਾ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਸਿਹਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਅੰਮੀ ਅੱਬੂ ਜਿੱਥੇ ਲੇਟੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨੂਰ ਨਾਲ ਮੁਨੱਵਰ ਫਰਮਾ ਮੇਰੀ ਅਹਲੀਆ ਦੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਲਾ ਜੰਨਤ ਦੀ ਕਿਆਰੀ ਬਣਾ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਅਦਖਿਲ ਹਲ ਜੰਨਤ ਅਲ ਫਿਰਦੌਸ ਵਾਇਜ਼ਾ ਮਿਨ ਅਜ਼ਾਬਿਲ ਕਬਰ ਵਮਿਨ ਅਜ਼ਾਬਿਨ ਨਾਰ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਨਵਰ ਕਬਰਹਾ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਬਰਦ ਕਬਰਹਾ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਵਸੇ ਕਬਰਹਾ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਜਲ ਕਬਰਹਾ ਰੌਜ਼ਤਮ ਮਿਰ ਰਿਆਜ਼ਿਲ ਜੰਨਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਜਿੰਨੇ ਸਾਡੇ ਫੌਜਸ਼ੁਦਗਾਨ ਨੇ ਅੱਲਾ ਸਭ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਅਬਦੁਲ ਹਫੀਜ਼ ਸਾਕਬ ਦੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਵੀ ਜੰਨਤ ਦੀ ਕਿਆਰੀ ਬਣਾ ਅੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜੋ ਜੋ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਅਕਾਰਬ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਸਭ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਫਰਮਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜੇ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬਿਮਾਰ ਪਏ ਨੇ ਸ਼ਿਫਾਵਾਂ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਕਬਰ ਹਸ਼ਰ ਦੀਆਂ ਸਖਤੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਮੈਦਾਨੇ ਮਹਿਸ਼ਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿਲਤਾਂ ਕੋਲੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਜਿਤਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸ਼ਿਰਕੋ ਬਿਦਾਤ ਦੀ ਦਲਦਲ 'ਚ ਫਸੇ ਨੇ ਤੋਹੀਦੋ ਸੁਨਤ ਦੀ ਸਮਝ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਰੱਬਨਾ ਤਕੱਬਲ ਮਿੰਨਾ ਇਨਕਾ ਅੰਤ ਸਮੀਉਨ ਅਲੀਮ ਵਤੁਬ ਅਲੈਨਾ ਇਨਕਾ ਅੰਤ ਤਵਾਬੁਰ ਰਹੀਮ ਸੁਬਹਾਨ ਰੱਬਿਕ ਰੱਬਿਲ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾ ਯਸਿਫੂਨ ਵਸਲਾਮੁਨ ਅਲਲ ਮੁਰਸਲੀਨ ਵਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹਿ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ।